लोग कहते हैं अपने हक के लिए आवाज उठाओ, पर उनका क्या जो अपनी आवाज नहीं उठा सकते? क्या उनका हक नहीं है पेट भर के खाना खाना? क्या उनका हक नहीं बिना डरे जिंदगी जीना? क्या उनका हक नहीं है थोड़ी सी मोहब्बत पाना? ये हमसे सिर्फ एक ही चीज मांगते हैं, इनके लिए आवाज उठाना। क्या इनका इतना भी हक नहीं